This is our last session. सीखे ये हमारा अंतिम सत्र है. We are distributing out these little notebooks so that we could all do the exercise that we plan to do. और सबके पास ये जो किताबें आ रही है जिससे कि हम वो कार्य कर सके जिसकी हमने बात की थी और योजना किए थे. So I hope if you already have a notebook and you don't need it, you don't have to take it. और यदि आपके पास पहले से नोटबुक है तो आपको जरूरी नहीं कि आपने लेना है जो आपको दिया जा रहा है. But if you want one and if you don't have a notebook, you're most welcome to take something to write on. और यदि आपके पास कोई नोटबुक नहीं है और आप कुछ लिखने के लिए चाहते हैं तो आप जरूर ये नोटबुक ले सकते हैं. As soon as we settle down, we'll start. Okay, everyone needs something to write. If you need a notebook or a paper, just raise your hand. Make sure everyone. यदि आपको कोई लिखने के लिए कागज या नोटबुक चाहिए तो अपना हाथ ऊपर करें. सबके पास है तो ठीक. Okay, so once again, I just want to take a moment to thank everyone who's made this conference possible. और एक बार फिर से मैं मौका लेना चाहूंगा सबको धन्यवाद देने के लिए जिन्होंने संभव को इस सम्मेलन के आयोजन को संभव किया. All our pastors, हमारे सभी पासवान. There seem to be a few people here today. What happens? Think. यहाँ पर थोड़े लोग कम दिखाई दे रहे. क्या हो गया? Is it that we have more chairs? I think. या कुर्सियाँ ज़्यादा हैं. We have more empty chairs. Okay. All right. So I just want to thank all our pastors. और हमारे सभी पासवानों को धन्यवाद देना चाहता हूँ. Thank all our media team at the back. Thank you. और हमारी जो मीडिया टीम है पीछे मदद कर रही है. They took care of the media, the sound, all the volunteers. सभी सेवक साउंड से जुड़े हुए. Thank you everyone and thank you all of you for being here. और सभी को धन्यवाद. धन्यवाद आप सभी को यहाँ पर आने के लिए. We appreciate you coming. और आपका यहाँ आने को देखकर हम अब उसकी सराहना करते हैं. And we look forward to seeing you again. और हम आशा करते हैं कि अगले साल भी आपको हम देख पाएंगे. All right. So what has happened is we've had to change our schedule today because our trains got cancelled. The trains that we were supposed to take back. और ये जो हुआ है आज की हमें हमारा जो कार्यक्रम का जो क्रम है उसे बदलना पड़ा क्योंकि जिस रेल से हम लौट के जाने वाले थे वो ट्रेन ही पूरी तरह रद्द कर दी गई. So we had to book on the buses. तो हमें अपने आप को जो है बस में बुक करना पड़ा. To go back to Bangalore. बैंगलोर लौटने के लिए. So because of that we have to finish off by 1 o'clock. और इसलिए हमें हमारे सब कार्यक्रम को 1 बजे तक खत्म करना है. So that we can pack and then we, those of us who are going to Bangalore, we have to leave from here, I think at 4 o'clock, so that we can then get our bus in time to go back to Bangalore tomorrow. So that's why we had to change the schedule for today. और इसलिए क्योंकि जो लोग हम लोग बैंगलोर लौट रहे हैं वे भोजन के बाद में तैयारी करके 4 बजे निकल सके यहाँ से और बस में बैठकर बैंगलोर लौट सके इसलिए हमें इस कार्यक्रम में बदलाव करना पड़ा. So because the trains were cancelled, we have to change some things. Okay, so not that we are leaving in a hurry. और ये ट्रेन रद्द कर दिया गया इसलिए हमें सब बदलाव करना पड़ा. ऐसा नहीं कि हम अचानक जल्दबाजी में निकलने की कोशिश कर रहे हैं. No, right? So there was a little problem with that, so we had to make some changes. कुछ समस्या हो गई वो इसके साथ में इसलिए हमें बदलाव करना पड़ा. All right, so what we want to do in this last session? तो इस अंतिम सत्र में हम क्या करना चाहते हैं? I want to share a few scriptures. मैं कुछ वचनों को आपके साथ बांटना चाहता हूँ. To help us to encourage us to listen to God. और जिससे कि हमें प्रोत्साहन मिले परमेश्वर से सुनने के लिए. And then I'm going to encourage us to take some time to do that. और फिर मैं आपको प्रोत्साहित करूंगा कि आप समय ले उसे करने के लिए. And we also wanted to keep some time for questions and answers. और फिर साथ में हम सवाल जवाब के लिए भी कुछ समय रखना चाहते हैं. So if you have questions on the things you heard these last 3 days, we want to keep some time so that you can ask and we will try to answer that. तो पिछले 3 दिनों में जिन बातों को आपने सुना उसे लेकर आपके मन में कोई सवाल है तो आप उस सवालों को पूछ सकते हैं और हम उन्हें उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे. So, तो in 1993 में I did something. मैंने कुछ तो किया. In the month of May 1993, और मई के महीने में 1993 में
I just sat down. I took a piece of paper. मैं बैठ गया, मैंने कागज का टुकड़ा लिया. And I wrote down what I felt in my heart. और जो मुझे हृदय में मुझे महसूस हो रहा था, मैंने उसे लिख दिया. What I felt in my heart that I would do in the next 10 years. और जो मुझे महसूस हो रहा था मेरे हृदय में कि आने वाले 10 सालों में मैं क्या करने वाला हूँ. Now I was not hearing Ashish. और मुझे बड़ी आवाज नहीं सुनाई दे रही थी. No. नहीं. What was in my heart? वो जो मेरे दिल में था. I just wrote. उसे मैंने सिर लिख दिया. 1993 में. 10 years later. 10 साल बाद. I still have the piece of paper with me. आज भी मेरे पास में कागज का टुकड़ा है. 10 years later. 10 साल बाद. Everything I wrote. हर एक बात जो मैंने लिखा था. Was fulfilled. वो पूरा हो गया. Amen. Amen. So that encouraged me. जो इससे मुझे प्रोत्साहन मिला. That you can listen to God. कि आप परमेश्वर से सुन सकते हो. In your heart. अपने हृदय में. You can write it down. उसे आप लिख सकते हो. Then you work towards it. और उसे पूरा करने के लिए काम करने लगोगे. You do your part. अपना भाग पूरा करने. And together with God, you can see those things fulfilled. और परमेश्वर के साथ मिलकर आप उन चीजों को पूरा होते हुए देखोगे. Amen. Amen. And then that encouraged me to look ahead. और फिर उससे मुझे प्रोत्साहित किया और आगे देखने के लिए. Another 10 years. Another 10 years. अगला 10 साल और अगला 10 साल. So even now. और अब भी. As I look ahead. जैसे मैं आगे देख रहा हूँ. How do I see into the future? कि मैं भविष्य में भविष्य की ओर कहाँ क्या देख रहा हूँ? I don't go look at the horoscope. Tell me what is tomorrow. और मैं जाके ज्योतिषी के हाथ नहीं देखता हूँ कि क्या होने वाला क्या करूँ? I don't look at the stars. तारों की ओर नहीं देखता हूँ. No. नहीं. We have the Holy Spirit living in us. हमारे पास पवित्र आत्मा है, हमारे भीतर रह रहा है. In each one of us. हमें से हर एक के भीतर. So you listen to him. क्या आप उससे सुनते हो? Amen? Amen. So we're going to look at few verses, then we're going to do this together. और हम कुछ वचनों की ओर देखने वाले हैं और फिर हम मिलकर इसे करेंगे. Let's read a few verses. कुछ वचनों को पढ़े. Let's go to Proverbs 20, verse 27. नीति वचन का 20वां अध्याय 27वां वचन. Proverbs 20. नीति वचन 20. And verse 27. और वचन 27. It says, the spirit of man is the lamp of the Lord. वचन, sorry, please. Searching all the inner depths of his heart. वो कहता है मनुष्य की आत्मा यहोवा का दीपक है, वो मन की सब बातों की खोज करता है. So our spirit is like God's lamp. तो हमारी आत्मा जो है वो परमेश्वर के दीपक के समान है. And when God wants to look into us, he looks into our heart. और जब परमेश्वर हमारी ओर हमारे भीतर देखना चाहता है, हमारे हृदय के भीतर देखता है. But the lamp also serves as a wave place where God gives his inspiration. He lights it. और वो दीपक ऐसी जगह भी है जहां पर परमेश्वर अपनी प्रेरणा को डालता है, वो उसमें आग लगाता है. So two verses. Job chapter 32. और अब देखते हैं अय्यूब का 32वां अध्याय. Verse 8. आठवां वचन. Job chapter 32. अय्यूब का 32वां अध्याय. And verse 8. और आठवां वचन. Job says. अय्यूब कहता है. There is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives him understanding. वो कहता है परंतु मनुष्य में आत्मा तो है कि सर्वशक्तिमान की दी हुई सांस जो उन्हें समझने की शक्ति देता है. So there's a spirit in you, your human spirit. तो आपके भीतर आत्मा है, मानवीय आत्मा है आप. And when God breathes on it, और जब परमेश्वर अपनी सांस फूंकता है उस पर, it gives you understanding. तो उससे आपको समझ मिलती है. So put your right hand up. तो अपना दाहिना हाथ उठाए. And just say this to me, God breathe on my spirit. और मेरे साथ कहे कि परमेश्वर तेरी आत्मा को मुझ पर, मेरी आत्मा पर तू सांस फूंक. Or you can say like this, God give me inspiration.
यहाँ पे कह सकते हो परमेश्वर मुझे प्रेरणा दे. There is a spirit in you, and the inspiration of God gives you understanding. और देखिए कि आपके अंदर आत्मा है और परमेश्वर की प्रेरणा तुम्हें समझ देती है. So when we need understanding, तो जब हमें समझ की जरूरत होती है, just say God, please. अपने कह रहे हैं. Inspire me in my spirit. परमेश्वर कृपया मेरी आत्मा में मुझे प्रेरित कर प्रेरणा दे. That's where we get understanding. और वहीं पर हमें समझ मिलती है. One more verse, Psalm 18:28. हम देखते हैं भजन संहिता 18 अध्याय 28वां वचन. Psalm 18, भजन संहिता 18 अध्याय, verse 28, और 28वां वचन. Psalm 18:28, for you will light my lamp, the Lord will enlighten my darkness. हाँ, तू ही मेरे दीपक को जलाता है, मेरा परमेश्वर यहोवा मेरे अंधियारे को उजियाला कर देता है. The Lord will light my lamp. प्रभु मेरे दीपक को जलाएगा. What is the lamp? दीपक क्या है? The spirit of man. मानव की आत्मा. Is the candle of the Lord. वो प्रभु की मोमबत्ती है. Or you could say lamp, whatever. या आप दीपक कहे, दिया कहे. Your spirit, it's the lamp of the Lord. And what does God do? The Lord will lighten my lamp. और ये जो आपकी आत्मा परमेश्वर का दीपक है, और प्रभु क्या करेंगे? वो मेरे उस दिए को जलाएंगे. And then what will happen? और फिर क्या होगा? He will enlighten you in your darkness when you can't see. और आपके अंधियारे में जब आपको देख नहीं पा रहे हो, वो उसमें प्रकाश डाल देगा और आपको समझ मिलेगी. Are you understanding? क्या आपको समझ मिल रहा है? You don't have to say hallelujah. Just so that's what we have to do. और हमें यही करना है. Just say, Lord, I'm listening. कहना इतना ही कि प्रभु मैं सुन रहा हूँ. Where? In your spirit. अपनी कहाँ? अपनी आत्मा में. And then, whatever you feel in your spirit. और फिर आपकी आत्मा में जो कुछ महसूस हो रहा हो, write it down. उसे लिख दीजिए. Write it down. लिख दीजिए उसे. By faith. विश्वास के साथ. Don't try to figure out how am I going to do this? How is this going to happen? अभी ये सोचने की कोशिश ना करें कि मैं कैसे कर पाऊँगा, ये कैसे हो पाएगा. You leave that to God. वो सब परमेश्वर के हाथ में छोड़ दो. Right now. We are trying to receive visions and dreams that God wants to give us. और इस वक्त हम सिर्फ उन स्वप्नों और दर्शनों को पाना चाहते हैं जो परमेश्वर हमें देना चाह रहा है. Amen. Amen. And along with this, you can use the other signposts that we spoke about. और इसके साथ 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 हम इतर चिन्हों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसके बारे में हमने बात किया था. I'll just quickly go through that. और जल्दी से मैं दोहराऊंगा उन्हें. We said first there is the word of God. हमने कहा कि सबसे पहले परमेश्वर का वचन है. Sometimes God will quicken a particular verse for your life. और कभी कभी परमेश्वर एक कोई वचन को लेकर आपके जीवन के लिए खास रीति से जागरूक कर देगा. We have some examples. और हमारे पास कुछ उदाहरण है. If you went to JB, who's JB? यदि आप JB के पास जाओगे, कौन है? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला. And he said, JB. अगर आपका What's it call? आपकी बुलाहट क्या है? He'll say, I am the voice of one crying in the wilderness. और वो कहेगा कि मैं उसकी आवाज हूँ जो निर्धन प्रदेश में पुकार रहा है. He's quoting Isaiah chapter 40. और वो यशायाह का 40वां अध्याय वो कह रहा है. That means that verse became his life's calling. और इसका मतलब है कि वो वचन उसके जीवन की बुलाहट बन गई. So how did John the Baptist know his call? It was from the scripture. और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को कैसे पता चला उसकी बुलाहट क्या है? वचनों में से. God quickened something from the scriptures and said, John, this is who you are. और वचन में से परमेश्वर कुछ बात को लेकर उसके हृदय में जागरूक कर दिया और कहा कि यूहन्ना यही तुम हो. Right? And we heard about other people, William Carey. How did he know? He has to be a missionary. God quickened the verse of scripture.
और हम सुना विलियम कैरी के बारे में, उसे कैसे पता चला परमेश्वर ने बुलाया, परमेश्वर ने वचन को जागरूक किया उसके मन में. So sometimes God will do that for you and me. कभी कभी परमेश्वर आपके लिए और मेरे लिए ऐसा करेगा. Second, there could be seeds in your life. और दूसरी बात कि आपके जीवन में कुछ बीज हो, बीजे होंगे. There could be the stirring in your heart. या आपके हृदय में कुछ हलचल होगी कुछ विषयों को लेकर. You recognize the grace of God on your life. और आप अपने जीवन पर परमेश्वर के अनुग्रह को पहचानोगे. You might recognize circumstances that God is setting up. और कौन सी परिस्थितियों में परमेश्वर परिस्थितियां रचा रहा आपके लिए, आप उसे पहचानोगे. The leading of God's Spirit, which is what we are all going to listen to. और पवित्र आत्मा की अगुवाई जिसे हम सुनने वाले सब मिलकर अभी. Sometimes there's godly counsel and wisdom. और कभी कभी परमेश्वर अनुसार जो है सलाह मशवरा बुद्धि की बातें दी जाती है. We are also aware of the times and seasons of your life. और हम हमारे जीवन के जो मौसम और समयों के बारे में भी हमें एहसास है. They recognize God's pattern of working. और हमारे जीवन में परमेश्वर के काम करने के तरीके को हम पहचानने लगते हैं. So you could use any of these. और आप इनमें से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो. Are you okay? ठीक है. So in the next 15 minutes. तो अगले 15 मिनट में. You can continue this exercise at home also. और आप इसे अपने घर में भी करना जारी रख सकते हैं. But I want you to start here. लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ शुरुआत करें. So the media team will play something soft on the some soft music. और यहाँ पर संगीत की टीम यहाँ पर कुछ वाद्य धीमी आवाज में बजाएंगे. For next 15 minutes. अगले 15 मिनट के लिए. Just listen to God. सिर्फ परमेश्वर से सुने. God inspire me in my spirit. कि परमेश्वर मेरी आत्मा में तू मुझे प्रेरणा दे. You light my candle. प्रभु मेरी मोमबत्ती को तू जला. And whatever you feel inspired. और जो भी बात में आपको प्रेरणा मिल रही है, along with these other signs that we've talked about, और इसे इतर जो चिन्हों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, you write it down. आप लिख लीजिए उसे. Okay? ठीक है? Shall we do that? हम ऐसा करें? Okay? Don't copy your neighbors. अपने पड़ोसी पड़ोसी क्या लिख रहा है उसे देखकर मत लिखिए. No. Just what you feel. Now, if you don't get anything, it's okay. Don't think God is angry with you or anything like that. और यदि सिर्फ इतना जो महसूस हो रहा है वो लिखिए. अगर आपको कुछ महसूस नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं. ऐसा ना सोचो कि परमेश्वर मुझसे नाराज है इसलिए कुछ नहीं महसूस करा. But if you feel that this is what God wants me to do, write it down and then you start praying on it. लेकिन यदि आपको महसूस हो रहा है कि परमेश्वर चाहता है कि मैंने इसे करना है तो उसे तुरंत लिख दीजिए. So let's take the next 15 minutes. आओ अगला 15 मिनट ले हम. Just you be by yourself, just take some time. आप अपने आप अकेले में रहो और कुछ समय लो. All right. Amen. ठीक है. How many of you wrote something down? कितने लोग कुछ ना कुछ लिख पाए. Okay. Very nice. Good. बहुत बढ़िया. अच्छी बात है. Now keep this paper with you. अब इस कागज को अपने साथ संभाल कर रखें. Because it's going to be wonderful to see God fulfill these things. और बहुत क्योंकि बहुत ही अद्भुत होगा देखते हुए कि परमेश्वर इन चीजों को पूरा करेगा. So 1993 I was still in college. और 1993 में मैं कॉलेज में ही था. So what I wrote and I said I'm going to get married. और मैंने जो बातें लिखी मेरी शादी होने वाली है. In the next 10 years, right? अगले 10 सालों में. Going to get married. मेरी शादी हो जाएगी. I'm going to move back to India. मैं फिर भारत लौट आऊंगा. I'm going to start a church in Bangalore city. और मैं बैंगलोर शहर में कलीसिया की शुरुआत करूंगा. I'm going to start a business. मैं एक व्यवसाय शुरू करूंगा. I'm going to travel and preach. और मैं सफर करते हुए प्रचार करता हूं करूंगा. So these were the things I wrote down. तो ये बातों को मैंने लिखा वहां पर. 1993 में. 10 years later. 10 साल बाद. All of those were fulfilled. वो सभी बातें पूरी हो गई. Amen. Amen. And it just encourages you. Now you can believe God for the next 10 years and for whatever He wants to say. और ये प्रोत्साहन मिलता है उससे. फिर आप परमेश्वर पर विश्वास कर सकते हो अगले 10 सालों के लिए कि प्रभु क्या कह रहा है मेरे लिए. Amen. Amen. So keep whatever you wrote today. Keep it with you. तो जो भी बात आपने लिखा है इसे संभाल कर रखिए अपने पास. Put the date. तारीख लिख दीजिए. And then believe God. और फिर विश्वास करें परमेश्वर पर. That God, you're going to help me do these things. कि परमेश्वर तू मेरी मदद करने वाला है इन चीजों को करने के लिए. Amen. Amen. All right. Now we don't have too much time, but we'd like to keep some time open for questions and answers. और हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, लेकिन हम समय खुला करना चाहेंगे सवाल-जवाब के लिए. So questions or anything you've heard these
the last 3 days. और पिछले तीन दिनों में आपने जिन बातों को सुना है उसके आधार पर कोई भी सवाल आपके मन में हो. Or how to apply what you heard. या जिस बात जिन बातों को आपने सुना है उसे जीवन में कैसे लागू किया जा सकता है. So we'll keep this time open. You can ask. You can just sit down and ask your question. We'll send you the mic. And then we'll do our best to answer that. तो आप यहीं पर बैठे रहिए और आपके सवाल को पूछे और तब हम आपके पास माइक लेकर आएंगे और आप सवाल पूछ सकते हैं. हम पूरी कोशिश करेंगे. All you have to do is raise your hand. The mic will come to you. सिर्फ अपना हाथ उठाना है और आपके पास माइक आ जाएगा. Now, one important thing. अब एक महत्वपूर्ण बात. It's not a sin to ask questions. कि सवाल पूछना पाप नहीं है. No, don't think that pastor will think I'm a doubter. और ऐसा ना सोच करें कि भाई सोचे नहीं वो पास्टर सोचेंगे कि मैं तो शक्की व्यक्ति शक करता रहता हूं. It's a good thing to ask questions. और सवाल पूछना अच्छी बात है. That means you are trying to learn. जिसका अर्थ है कि आप सीखने की कोशिश कर रहे हो. You're trying to understand. आप समझने की कोशिश कर रहे हो. So it's a good thing. तो एक अच्छी बात है. So feel free to ask questions and do your best. तो सवाल पूछने आजादी महसूस करें, बेहिचक पूछे. Just put your hand up and the mic will come to you. और अपने हाथों सिर्फ अपना हाथ उठाए और माइक आपके पास आ जाएगा. Hi, Pastor. Hi, John. Yeah. You can be seated. Relax. Kick back. Relax and ask. What do we do if the seeds of inspiration are very different from each other? They're completely unrelated. That's most of mine are like that. So. और उनका सवाल यह है कि यदि हमारे जीवन में जो प्रेरणा की बीज आते हैं, यदि एक बीज दूसरे बीज से बहुत ही अंतर वाला हो, अलग हो, तो क्या करना चाहिए ऐसे समय में? Yeah. So one is it's good to make a note of. All of them, so don't exclude any of them. और पहली बात है कि अच्छा एक बात होगा आपके लिए कि सभी जो बीज है उसके बारे में लिख लीजिए, किसी को अलग ना करें. We have to discern how God would want to work those out, whether they would happen sequentially or would it be, you know, a combination of those things. और फिर हमने देखने की कोशिश करना है परमेश्वर के सामने कि परमेश्वर इसे कैसे कार्य में कर ले आएगा. क्या इसे इन बीजों को एक के बाद एक करके करने वाला है या सभी बीजों को मिलकर उसका इस्तेमाल करने वाला है? And so that's a journey we have to make. तो ये एक यात्रा है जिसे हमें उसमें से गुजरना होगा. And another important principle that we see in the Bible is that when you have two or more witnesses on the same thing, then that matter is very important. और एक और बात हम शास्त्र में देखते हैं कि एक ही विषय को लेकर उसके ऊपर एक या दो गवाही गवाही हो रही है, उसके ऊपर मिल रही है, तो वो विषय बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है. The scriptural reference, 2 Corinthians chapter 13 verse 1 and 2. और दूसरे कुरिन्थियों का 13वां अध्याय और एक और दो वचन में लिखा है. In the mouth of two or three witnesses, every word will be established. और दो या तीन गवाही के मुख के द्वारा हर एक शब्द जो है उसकी स्थापना की जाएगी. Yeah, so if you have, you know, let's say there's a particular seed that you feel God has put in your life, and then you have another thing attesting to that, another thing happening that's attesting to that, then that seed you take seriously. और उदाहरण के लिए परमेश्वर ने आपके जीवन में एक या दो तीन बीज डाला है, और उदाहरण के लिए एक बीज है और आपके जीवन में कुछ बातें हो रही है जो इस एक बीज से जुड़ी हुई है, फिर एक और घटना होती है जो इसी बीज से जुड़ी हुई है, तो आपने इस बीज को ज्यादा महत्वपूर्ण महत्व देकर उसके पीछे चलना है. सर, ओके, गो अहेड. सो पास्टर, यू मेंशनड दैट यू हैड द आईडिया ऑफ स्टार्टिंग योर ओन कंपनी एंड यू डिड इट राइट. सो इनिशियली इट वुड हैव बीन इनटू like fragments, multiple pieces. How did you put into a single picture? You know, probably you had the ideas, but you know, financially or manpower or whatever, you know, legal wise, like how did you put it everything into one picture and you made it?
और सवाल यह है कि पास्टर ने जो अपना कंपनी शुरू किया, और सवाल है कि जब आपके मन में विचार आया कि आपको शुरू करना है, पता नहीं किस तरह से एक एक क्रम करके आपके पास आया या आप टुकड़ों में आया, पता नहीं कि आपके पास कुछ सोच थी कि मेरे पास में पैसों की बात कैसे इस पूरी होगी या जो मानवीय मदद होगा उसका कैसा होगा, किस तरह से आपने सबको समेट करके कैसे आगे बढ़े आप? गुड क्वेश्चन. सो व्हाइल आई वाज लाइक आई मेंशन्ड यस्टरडे, व्हाइल आई वाज गोइंग थ्रू कॉलेज, दैट डिजायर वाज देयर, बट आई डिडंट नो द डिटेल्स. आई जस्ट न्यू इट विल बी समथिंग इन टेक्नोलॉजी. Because that was what I was learning. और अच्छा सवाल है. और जब मैं कॉलेज जा रहा था, मेरे अंदर ये चाहत थी और मैं कुछ करना चाहता हूँ, और पता नहीं थी, कुछ ज़्यादा जानकारियाँ नहीं थी, लेकिन तकनीक के संदर्भ में ज़रूर था क्योंकि मैं तकनीक के क्षेत्र में ही पढ़ाई कर रहा था. And then when I started working, और फिर मैं जब मैं काम करने लगा, that desire continues. वो जो चाहत थी अंदर वो जारी रही. But I began to prepare for that. लेकिन फिर मैंने उसके लिए तैयारी करना शुरू किया. I would learn a lot about business, running businesses, as well as I would learn a lot about technology. और मैं व्यवसाय शुरू करने और इसे चलाने के बारे में बहुत सारी बातें सीखने लगा, सीखता अपने आप को सिखाने लगा और तकनीक के बारे में भी. But yet it was not very clear when, how, where. और इस सब के बावजूद पूरा साफ नहीं था कि कब, कैसे और कहां. One of the big problems, I mean, one of the constraints was we were planning to move back to India. So I didn't want to start something in the US when I knew I was going to leave everything and go back to India. So that option was not there. और एक बात जो मेरे लिए एक जो मुझे रोक रही थी वहाँ पर व्यवसाय शुरू करने, कंपनी शुरू करने की, क्योंकि हम जानते थे कि हम भारत लौटने वाले थे, तो वहाँ पर मैं कुछ नहीं शुरू कर पाता क्योंकि उस सब को छोड़कर मुझे आना पड़ रहा था. But what happened in my case is I would say it was something that God divinely orchestrated. और मेरे जीवन में, मेरे उदाहरण में ले, कुछ ऐसा हुआ कि परमेश्वर ने अलौकिक रूप से चीजों को रचाया मेरे लिए. It happened almost unexpectedly. और ये कुछ ऐसा बड़े अनपेक्षित रूप से हो गया. Because when we made the decision to move back to India, और क्योंकि जब हमने निर्णय लिया कि हम भारत लौटकर आने वाले हैं, I'd informed the people whom I was working for that, you know, in 6 months I'm moving back to India, so they had to find somebody to replace me. और जिनके लिए जहाँ पर मैं नौकरी कर रहा था, उन लोगों को मुझे बताना पड़ा कि 6 महीने पहले के भी, 6 महीने के बाद मैं भारत लौटने वाला हूँ, तो मेरी जगह पर किसी और को आप नौकरी के लिए तैयार कीजिए. Now that didn't work out. वो काम नहीं करा किया. So when I was moving back, they asked me, "Can you work for us from India?" तो जैसे हम वहां से निकल रहे थे, दूसरा कोई मिला नहीं, तो उन्होंने कहा क्या तुम भारत में रहते हुए हमारे लिए काम करोगे? So that time I wasn't sure, so I said I'll go back to India and let you know. और तब मुझे पक्के रीति से पता नहीं था, इसलिए मैंने उनसे कहा कि मैं भारत जाऊंगा और फिर आपको बताऊंगा. So after moving back, that was the option I chose and a company was formed. और मैं भारत में लौटने के बाद में, और मेरे सामने जो चुनाव रखा गया था, मैंने उसे चुन लिया और फिर ये करते हुए भारत में एक कंपनी की शुरुआत हुई. So that orchestration was something I didn't plan. और ये जो रचाई गई स्थिति को के बारे में मैंने कोई योजना नहीं की थी. But it was just orchestrated by God. लेकिन मैं इतना कहूंगा कि परमेश्वर ने स्थिति को रचाया. So that's how it happened in my journey. और इसी तरह से मेरे साथ हुआ मेरी यात्रा में. But if you know, there's nothing wrong in you actually planning the start of a company, which you would normally have a business plan. You would think about how you would generate finances and so on and so forth. And just to talk towards that, in my case, I had decided not to receive any money either through loans or through investments. I wanted to keep it free from that. I wanted to be completely organic. और मैं कहना चाहूँगा कि साथ में ये भी कह दूँ, मेरी स्थिति ऐसी थी, लेकिन एक योजना करना कंपनी का बना शुरू करने के बारे में, व्यवसाय की योजना और किस पैसे का निवेश जो उसके बारे में योजना करना बुरी बात नहीं है, हम ज़रूर करें इसे शुरुआत करने से पहले. लेकिन मेरी उदाहरण में मैंने तय किया था कि हम किसी भी प्रकार का कर्ज नहीं लेंगे और किसी प्रकार का निवेश नहीं लेंगे. हमने ये तय किया कि जैसे शुरू किया जा रहा है अपने आप में जैसे फलता जाए उसे देखेंगे. Right, so that's the path we I took. So. और ये रास्ता मैंने अपनाया. जय मसीह की. जय मसीह. मेरा एक सवाल है कि अपनी बुलाहट को कैसे पहचाने, और दूसरी बात कि जैसे कि
कभी कभी प्रार्थना परमेश्वर के साथ ज्यादा संगति करने के कारण से जोश उत्साह भर जाते हैं, उसके बाद दर्शन लिख लेते हैं कॉपी में, थोड़े दिन के बाद ठंडा पड़ जाते हैं, उसको छोड़ देते हैं, तो उसका क्या राय है? The question is that two questions, how can one recognize the call over your life? And also, when we go towards the Lord and we remain in His presence, we worship Him and hear the purposes from Him, and we get excited about the whole thing, and then later we get very, we cool down and become cold, then what do we do then? Okay. All right. Good questions. Achhe sawal hai. So, first, how, he's asking how I recognized or how we generally recognize? Pahla question kya hai? How do we recognize the call of God over our lives? So it happens differently for different people. और अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग रीति से होता है. Okay, so it's not the same for everybody. और सबके लिए एक जैसा नहीं होता. But the truth is that we come to a place where we are fully convinced that this is what God wants us to do. लेकिन सच्चाई यह है कि हम इस स्थान में पहुंचते हैं जहां पर हमें पूरा आश्वासन मिल जाता है, पक्का भरोसा होता है कि परमेश्वर चाहता है कि मैंने यही करना है. How God brings us to that place is very different in each of our lives. और जिस तरह जिस प्रकार से परमेश्वर हमें उस स्थान पर ले आता है, वो कार्य हर एक के जीवन में अलग अलग रीति से होता है. For some people, it could be a journey where so many things happen and they're awakened to recognize God's call. और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो कि अलग-अलग यात्रा से गुजरते हैं वे, और वे अचानक परमेश्वर के बुलाव के प्रति जागरूक होने लगते हैं. Sometimes some people may just have a dream, you know, something that's very powerful, and they know that's what God wants them to do. और कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ लोगों को ऐसा कोई स्वप्न दिखाई देता है, तो बहुत ही सामर्थ्यवान स्वप्न होता है, और उन्हें पता चल जाता है कि यही काम है जिसे जो परमेश्वर चाहता है कि मैंने करना है. So it happens differently. तो अलग-अलग रीति से अलग-अलग लोगों के साथ होता है. But we all come to a place where we know that this is God's assignment for my life. और लेकिन हम सब उस स्थान पे आ जाते हैं जहां पर हम कहते हैं यह है जो जिम्मेदारी काम जो परमेश्वर ने मुझे दिया है करने के लिए. But we have to remember something. लेकिन हमें याद रखना एक बात. Recognizing God's call is one thing, but going through the process of preparing for that call is important. और परमेश्वर की जो बुलाहट को पहचानना ये एक बात है, लेकिन उसे पूरा होने के लिए तैयारी के दौर में से गुजरना बहुत महत्वपूर्ण है. And then even after we start in or start living out the call, the rest of the journey is also important. और फिर जब हम जो परमेश्वर की बुलाहट के कार्य को जब शुरू करने लगते हैं, उसमें चलने लगते हैं, तो आगे की बाकी की यात्रा भी बहुत महत्वपूर्ण है. How do we, second question. So I didn't answer your first question, I just gave you some idea. और मैंने पूरा जवाब नहीं दिया, आपको थोड़ी सी मदद की बातें दी पहले सवाल के अनुसार. Second question. दूसरा सवाल. How do we keep ourselves, how do we keep that vision and passion alive? और जो जोश मिला है आपके अंदर, जो दर्शन आपने पाया है, उसे आप जीवित कैसे रख सकते हो? One very important thing is to not lose sight of the vision. और एक महत्वपूर्ण, बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि जो दर्शन आपको मिला है उसे अपने आंखों से ओझल होने न दो. When you have a clear vision, जब आपको स्पष्ट दर्शन मिलता है, and you keep that vision alive, और आप उस दर्शन को जिंदा रखते हो, then you can keep journeying on through the years. तो आप सालों साल आप यात्रा करते रह सकते हो. So Jesus put it like this in Matthew chapter 5. He said, the light of the body is the eye. उसने कहा कि शरीर का दीपक जो है वो आँख है. If the eye is good, the whole body is full of light. और यदि आँख अच्छा है तो संपूर्ण शरीर जो है वो प्रकाश से भरा है. This is Matthew chapter 6, verses 22 and 23. मत्ती का छठवां अध्याय 22 और 23 वचन. The lamp of the body is the eye.
और शरीर का दीपक है वो आंख है. इफ द आई इज गुड यू हैव लाइट. और यदि आंख अच्छा है तो आपके शरीर में प्रकाश है. इफ द आई इज बैड. और यदि आंख बुरा है यू आर इन डार्कनेस. तो आप अंधियारे में हो. एंड हाउ ग्रेट इज दैट डार्कनेस. और वो अंधियारा कितना भयंकर है, घोर है. सो देयर इज देन इज यूजिंग something in the natural to tell us something about the spiritual. तो परमेश्वर कुछ तो है शारीरिक वस्तु का प्रभु इस्तेमाल कर रहे हैं कुछ तो आत्मिक बात सत्य बताने के लिए. Matthew 6:22-23. मत्ती का छठवां अध्याय 22 और 23 वचन. Eye. आंख. It's vision. देखने के लिए. If you have a clear vision. और यदि आपका स्पर्श देखने दिखाई दे रहा है आपको दर्शन. You are full of light. तो आपके अंदर रोशनी है. You know where you're going. भरा हुआ और आपको पता है कहां जा रहे हो. But if your vision is not clear, लेकिन यदि आपका दर्शन साफ नहीं है, you're in darkness. तो आप अंधियारे में हो. You don't know where you're going. आपको नहीं पता आप कहाँ जा रहे हो. You may be going round and round and round and round. You don't know where you're going. और आप गोल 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 घूम रहे होगे. आपको पता नहीं कहाँ जा रहे हो. You can fall this side. You can fall that side. आप यहाँ पड़ गिरोगे, वहाँ गिर पड़ोगे. So most important thing. तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात. Have a clear vision. आपका जो दर्शन है वो साफ रहे. A clear vision. It gives the light. एक स्पष्ट दर्शन जो है वो आपके अंदर प्रकाश ले आता है. ठीक है. So, you keep that vision fresh. तो उस दर्शन को ताजा बनाए रखें. How? कैसे? Paint it again and again on the canvas of your imagination. और आपकी कल्पना के जो जो पन्ने पर उसे बार बार रंग भरते रहिए उसमें. God has given us imagination. परमेश्वर ने हमें कल्पना करने की क्षमता दी रखी है. It's a beautiful thing. ये बहुत ही सुंदर बात है. Because in your imagination, you can do time travel. और क्योंकि आपकी कल्पना में आप समय में प्रवास कर सकते हैं, सफर कर सकते हैं. You can travel 10 years into your future. और आपके भविष्य के 10 सालों में आप यात्रा करके गुजर सकते हो. You can travel 20 years into your future. और आपने भविष्य के 20 सालों में प्रवास करके आगे जा सकते हो. In your imagination. आपकी कल्पना में. And God gave us our imagination. और परमेश्वर ने हमने हमें कल्पना करने की क्षमता दी. So you keep that vision alive in your imagination. तो अपनी कल्पना में आप उस दर्शन को जिंदा बनाए रखो. You understand? आपको समझ आया? And you pray over it. और इसके ऊपर प्रार्थना करो. You inspire yourself by keeping that vision alive. God, this is where I'm going. और आप जो अपने आप को प्रेरित करो, प्रेरणा दो, ये कहते हुए कि मेरा जो दर्शन है उसे जिंदा रखते कि परमेश्वर मैं इस ओर जा रहा हूं. So in my mind, I'm envisioning thousands of churches across India. और मेरे मन में मैं एक अपने दर्शन देख रहा हूं कि भारत भर में ऐसे हजारों कलीसियाएं हैं. In my mind, I'm imagining how we can affect nations. और मेरे मन में मैं कल्पना कर रहा हूं कि किस तरह से मैं राष्ट्रों पर असर ले आ सकूं. So that's burning in my mind. ये बात मेरे दिमाग में ये चल रही है. You understanding, right? आपको समझ रहा है? So that's how you keep that vision alive and you keep going. और इस तरह से आप किसी दर्शन को जिंदा रखते हो और आप चलते रहना जारी रखते हो. Okay, there's only one thing. There are other things. It'll take too long, sir. One answer. इतना जवाब दे और बातें लो तो समय हो जाए. Okay, maybe one more question. और सवाल हो? Joanna, yes. How do you handle any setbacks or oppositions that you face? Like in all the stories that we heard, especially about the missionaries, they faced so many problems and so many oppositions. Sometimes the oppositions were from fellow Christians as well, but still they pushed on. So how do you not get discouraged? Like if you face so many problems when you're going towards the goal that God has given you, again and again coming up, I think it's human nature that we get discouraged. So how do we overcome it and still press on? और थोड़े में उनका सवाल बता दूं. उन्होंने कहा कि किस तरह से जब विरोध होता है, रुकावटें आती हैं, और तब हम किस तरह से डटे रहकर आगे बढ़ते रहे चले जा सकते हैं. क्योंकि हमने इन कहानियों में भी देखा, मिशनरियों के उदाहरण में देखा कि उन्हें विरोध का सामना करना पड़ा, उनके अपनों ने उनका विरोध किया, और ये रुकावटें विरोध को देख कर स्वाभाविक रूप से हमें हार मानने की इच्छा हो सकती है. लेकिन किस तरह से हम इनका सामना करते हुए अपने आप को चलाए रख सकते हैं, बनाए रख सकते हैं और आगे बढ़ाए रख सकते हैं, ये सवाल है. That's a good question because it happens to everybody. क्योंकि ये बात सबके साथ होती है. We all face things that, you know,
discourage us. और हम सब जो ऐसे चीजों का सामना करते हैं जिससे हम निरुत्साह हो जाते हैं. The most important thing that we must learn to do is to strengthen ourselves in God. और सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमने करनी सीखना है वो ये है कि अपने आप को परमेश्वर में बलवंत करना है. A beautiful example is 1 Samuel chapter 30. और बहुत ही सुंदर उदाहरण है पहले शमूएल का 13वां अध्याय. Where David, it says, you know, he had not yet become king, but in his journey, he faced a setback. और अब तक वो राजा नहीं बना है, लेकिन उसकी यात्रा में उसका उसके सामने रुकावट आती है, निराशाजनक स्थिति आती है. But it says there, 1 Samuel 30 verse 6, it says, David strengthened himself in the Lord his God. और कहते हैं पहले शमूएल का 30वां अध्याय 16 वचन में कि दाऊद ने परमेश्वर में अपने आप को बलवंत किया. So we need to know how to do that. हमें इसे करने सीखना है. How you go before God. आप किस तरह से परमेश्वर के सामने जाते हो. And just strengthen yourself in the Lord your God. और अपने प्रभु परमेश्वर में अपने आप को बलवंत करते हो, बल पाकर. And the next thing he did, verse 8, is he inquired of God. और फिर अगला वचन जो है वहां पर 8वें वचन में वो कहता है कि उसने परमेश्वर से पूछताछ की. God, how do I come out of this? कि परमेश्वर स्थिति में से मैं कैसे बाहर निकल सकता हूं? What do you want me to do? तू क्या चाहता है कि मैं क्या करूं? And God gave him instructions. और परमेश्वर ने कुछ निर्देश दिए करने के लिए. So we must learn to do this. तो हमने इसे करने सीखना है. Of course, it's good to have, you know, people around you who can encourage you and so on. That's a good thing. और ये अच्छी बात जरूर है कि हमारे पास हमारे आसपास ऐसे लोग हो जो हमें प्रोत्साहन दे सके कि आगे बढ़ने के लिए. अच्छी बात है, ठीक है. But we all have to learn how to strengthen ourselves in God. Go before God, say, God, I need you, and with you, I'm going to rise up. I'm going to go. और लेकिन हम सबने सीखना जरूरी है कि किस तरह से हमने परमेश्वर के पास में जाकर उससे बल प्राप्त करना. कहते हो कि परमेश्वर मुझे तेरी जरूरत है, और उसका सामर्थ्य के सामर्थवान बन के हमने आगे बढ़ते रहना है. Just give you one more verse. I think this is beautiful. It's in the Micah chapter 7. मीका का 7वां अध्याय. Verses 7 and 8. और वचन 7 और 8. Micah 7, 7 and 8. Micah says, therefore, I will look to the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Do not rejoice over me, my enemy. When I fall, I will arise. When I sit in darkness, the Lord will be a light to me. परंतु मैं यहोवा की ओर ताकता रहूंगा. मैं अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर की बाट जोता रहूंगा. मेरा परमेश्वर मेरी सुनेगा. हे मेरे बैरिन, मुझ पर आनंद मत कर, क्योंकि जो ही मैं गिरूंगा त्यों ही उठूंगा, और जो ही मैं अंधकार में पड़ूंगा त्यों ही यहोवा मेरे लिए ज्योति का काम कर देगा. Amen. So sometimes we may get a solid punch, knockout. और कभी कभी ऐसा लगा तुम्हारे तुम्हें एक जोरों से मुक्का पड़ेगा चेहरे पर और तुम गिर जाओगे. So devil thinks he's knocked you out. और शैतान को लगेगा आपको उसने मार गिरा दिया है. He said, don't rejoice over me, my enemy. और आप शत्रु से कह सकते हो इस मुझ पर आनंद न कर. When I fall, I will arise. और जब मैं गिरूंगा तो मैं जरूर उठ खड़ा होऊंगा. The Lord will be my light. मेरा प्रभु मेरा प्रकाश बनेगा. Amen. Amen. So sometimes you may fall. कभी कभी ऐसे दिन होंगे जब आप गिर जाओगे. But don't rejoice, enemy. I will arise. लेकिन कहे अपने शत्रु से कि भाई तू खुश न हो क्योंकि मैं उठ खड़ा होने वाला हूं. Amen. So we encourage ourselves in God, and God will begin to lift us up. और हम परमेश्वर में अपने आप को प्रोत्साहन देते हैं और फिर परमेश्वर हमें उठाना शुरू करते हैं. And that journey, and this is not scripture, it's just a Chinese proverb. It says, the journey of 1,000 miles begins with one step. और ये वचन नहीं है लेकिन एक अच्छी कहावत है कि हजारों मील की सफर जो है उसकी शुरुआत होती है एक कदम उठाने से. Yeah, so we take simple steps. हम सरल से कदम उठाते हैं एक करके. And God lifts us up. और परमेश्वर हमें फिर उठाता जाता है. Okay. ठीक है. I love question answers. मुझे प्रश्नोत्तर बहुत अच्छे लगते हैं. But we don't have so much time. लेकिन हमारे somebody had one more. Go ahead. जैसे अपन नींद में स्वप्न आते हैं actually. तो स्वप्न जो आते हैं वो भी अजीबोगरीब होते हैं. जैसे ऊपर से झरना गिर रहा है तो अपन basically ऊपर से नीचे गिरते हैं.
पर एक्चुअली क्या होता है कि नीचे से ऊपर उठते हुए झरने को चल रहे हैं और कभी कभी सपने आते हैं कि हम कब्रिस्तान में जाके प्रार्थना कर रहे हैं, तो ऐसे बहुत सारे अजीब गरीब स्वप्न आते हैं। तो मेरा क्वेश्चन है कि इन स्वप्नों का अर्थ हम कहाँ से और कैसे प्राप्त कर सकते हैं? एक्चुअली पास्टर को बताते हैं, दोस्तों को बताते हैं, तो वो भी इसका सही अर्थ नहीं बता पाते। तो बस मैं यही जानना था, जो भी स्वप्न हम देखते हैं तो उसका हम अर्थ कहाँ से और कैसे प्राप्त कर सकते हैं? When we see dreams in the night, some of the dreams are very weird that we see, very weird. Normally we see a water falling down, but in the dream sometimes you see the water is going on the opposite direction from down to up. And when we see these things, we are not able to understand as to what are they. And when we go to the pastor and we ask the meaning for about these dreams, and he's not able to answer as well. So how can we understand these dreams as to what do they mean? That's okay. So we have a book that's called Understanding the Prophetic. और हमारे पास एक किताब है जिसमें लिखा है कि जो भविष्यवाणी की जो वरदान है उसे समझना. And in that book we have a couple of chapters. There's one chapter on interpreting dreams. There's another chapter on what the symbols mean. और उस किताब के अंदर कुछ ऐसे अध्याय है, एक पार्ट एक अध्याय में लिखा हुआ है कि सपनों का अर्थ कैसे समझा जा सकता है, और फिर बाद में कुछ जो चिन्ह दिए गए हैं उसे कैसे समझते हैं। So if you don't have a copy of that book, you can give your address to Hannah and she will, or anyone in the office, Shanti, then they will send post it to you. और यदि आपके पास में किताब नहीं है तो यहाँ हम ऐसे किसी से मिलिए यहाँ पर जो जो ऑफिस के हैं और आपको वो पहुँचा देंगे किताब। But I'll just give you maybe one or two points. एक या दो बातें मैं बताना चाहूँगा सर। The book will give you everything. और किताब में आपको पूरा जवाब मिल जाएगा। When you want to interpret dreams, we always have to interpret. So dreams are God speaking to us in pictures. और जब ये स्वप्न की बात आती है, स्वप्न ऐसे हैं कि परमेश्वर हमसे तस्वीरों के द्वारा बात कर रहा है। And we have to interpret pictures using primarily first what those pictures mean in the Bible. और हमने प्राथमिक रूप से उन चित्रों का अर्थ देखना है इससे कि उन चित्रों का अर्थ शास्त्र में क्या दिखा रहा है। So technically we say use biblical typology. Don't worry. और उदाहरण के लिए हम कहे कि शास्त्र में उस जैसा को कहां लेखन है वैसा। So example you said water. उदाहरण के लिए आपने पानी के बारे में कहा। So immediately you say what does water represent in the Bible? तुरंत हम कहते हैं कि पानी के बारे में शास्त्र में क्या कहा गया है, क्या कौन सी चीज का प्रतिनिधित्व है? Three things. तीन बातें। Water in the Bible is the word of God. पानी शास्त्र में परमेश्वर के वचन को कहा गया है। Water in the Bible represents the Holy Spirit. और शास्त्र में पानी को पवित्र आत्मा कहा गया है। But water in the Bible also represents multitudes of people. और शास्त्र में पानी के बारे में भी कहा है कि बहुत सारे लोग। You see this in Revelation chapter 7, Revelation 17, I'll give the exact verse. और हम बात करें यहाँ पर कि पानी जो दर्शा रहा है लोगों की भीड़ को। Verse 15. 15 वचन। The waters which you saw where the harlot sits are peoples, multitudes, nations, and tongues. जो पानी तूने देखे जिन पर वेश्याएं बैठी है वे तो लोग और भीड़ और जातियां और भाषाएं हैं। So what does waters represent? तो यहाँ पर पानी किस चीज का प्रतिनिधित्व कर रहा है, किस चीज को दर्शा रहा है? Peoples, nations. लोग राष्ट्र। So water going up. तो पानी ऊपर जा रहा है। Beautiful picture. बहुत ही सुंदर दर्शन है। Peoples, nations being brought into God's kingdom. राष्ट्र जा रहे परमेश्वर। So that's how we interpret. और इस तरह से हम इसका भाषांतर करते हैं। We use biblical typology to interpret the pictures we are seeing. और जो चित्र हम देख पा रहे हैं और हम उसे समझने के लिए शास्त्र में दिए हुए जो लेख है, लेखन है, उसका इस्तेमाल करते हैं। Okay, so more in the book. तो हम जो है और ज्यादा आप समझना चाहते हो किताब में लिखा है। Okay, let's rise to our feet. आओ सब खड़े हो जाएं। Once again, we just want to say a big thank you to everyone.
एक बार फिर सबको सभी को धन्यवाद कहना चाहता हूं मैं. Let's say a big thank you to Pastor James Moses. Really appreciate hard work. For us, it was easy. He had to stand for 3 days and do it. Thank you. Thank you. Let's pray. I just want to pray over us and then we'll close with this. Father, we thank you for these 3 days. Thank you for all that you've done in our hearts and lives. Father, we just pray for the mighty work of your Holy Spirit. पिता हम प्रार्थना करते हैं कि पवित्र आत्मा का एक शक्तिशाली कार्य हो to increase in each of our lives. कि हमारे जीवन में उसका कार्य बढ़ता जाए. God, that as we go from here, we will go with the fire of God burning in our hearts. कि परमेश्वर जैसे हम यहाँ से जाएंगे, हम जाएंगे परमेश्वर की अग्नि को हमारे अंदर भड़कते हुए ले जाएंगे. Let faith fill our hearts. कि परमेश्वर हमारा हृदय तेरे विश्वास से भर जाए. Knowing that God, you are able to do beyond what we can ask, think, or imagine. ये जानते हुए कि परमेश्वर तू हमारे मांगने और कल्पना और से परे तू कर सकता है. Because it's your power that's at working in us. क्योंकि वो तेरा सामर्थ्य जो हमारे भीतर काम कर रहा है. For each one, Lord. हम हर एक के लिए प्रभु. We go dreaming big dreams. और प्रभु हम यहाँ से लौट रहे बड़े-बड़े सपने देखते हुए. Expecting great things. और बड़ी-बड़ी चीजों की अपेक्षा रखते हुए. Ready to attempt great things. और प्रभु अलग-अलग चीजों महान चीजों का के लिए प्रयास करने के लिए तैयार. And confident that you will do beyond our highest prayers. और प्रभु हमारे उस सबसे ऊंची प्रार्थना से बढ़कर तू करेगा. You will do beyond our greatest expectations. और प्रभु हमारे विभिन्न अपेक्षाओं से बढ़कर तू करेगा. By the power of your Spirit at work in us. और जो तेरे पवित्र आत्मा का सामर्थ हमारे अंदर काम कर रहा है उसके द्वारा. Father, we pray that things will begin to be set in motion in each of our lives. और प्रभु प्रार्थना करते हैं परमेश्वर पिता कि हमारे जीवन में चीजें हिलने लगेगी और आगे कार्य करने लगेगी. That we will see things start happening. कि प्रभु हम चीजों को हमारे जीवन में होते हुए देखेंगे. And that we will all be ushered into the plans and purposes you have for us. और प्रभु हम सबके सब प्रभु उन योजनाओं और उद्देश्यों में प्रभु प्रवेश कर पाएंगे जो तूने हमारे लिए रखा है. And we will make progress. और प्रभु हम प्रगति करेंगे. We will advance in your plans. और प्रभु योजनाओं में आगे बढ़त करते रह जाएंगे. In your purposes, तेरी उद्देश्यों में आगे बढ़त करते जाएंगे. Thank you, Father. धन्यवाद पिता. Thank you, O God. धन्यवाद ओ परमेश्वर. And may the grace of our Lord Jesus Christ, हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, the love of God, our heavenly Father, और हमारे परमेश्वर स्वर्गीय पिता का प्रेम, and the sweet abiding strengthening fellowship of the Holy Spirit. और जो मीठी बल देने वाली संगत साथ रहने वाली पवित्र आत्मा की संगति be with each of us. वो हम हरेक के साथ में रहे always. हर दम के लिए in Jesus name. यीशु के नाम में. Amen. Amen. Amen.